वाह ये तरबूज खाने में कितना ज्यादा स्वादिष्ट है। अब चलो इस छिलके को फेंक देती हूँ। अरे भाई रिवाइव दे रिवाइव दे। आई अम्मा मैं किसे गिर गया। अरे तरबूज के छिलके किसने फेंका? मैंने फेंका बेवकूफ, देख के नहीं चल सकता। ये बदमाश लड़की और तेरा कोई काम नहीं है, इसका बदला तो मैं जरूर लूंगा। हाँ जा तू क्या कर लेगा देखती हूँ। भाई साहब आप मेरे नकली भैया बनोगे? एक लड़की ने मुझे मारा। हाँ 2 मिनट के लिए मैं आपका नकली भैया बन जाऊंगा, पर मुझे क्या मिलेगा? ये मैं आपको कैंडी दूंगा। बाप रे बाप ये तो बहुत महंगा कैंडी लगता है। चलो बन जाते हैं। ठीक है तो चलो उस लड़की को मजा चखाते हैं। अरे ओ बदमाश लड़की, मेरे भाई को तूने क्यों मारा? मैंने नहीं मारा, ये तो आपने खुद गिर गया। तू ज्यादा बोलेगी, देखते हैं मेरे 2.5 किलो का 1 लपट लगाऊंगा ना। भैया मुझे मत मारो, आपके वीडियो पर 1 मिलियन लोग लाइक करेंगे। चलो ठीक है 1 मिलियन लोग लाइक करेंगे इसलिए छोड़ रहा हूँ।